Hello children, this is the second part of the chapter, It Could Not Be Done. This is chapter number 12 from your book, My English Garden. So in the first part, children, we had a lot of motivational words given by the poet Edgar Albert Guest. And we saw that how the society try to let us down, try to discourage. हमने देखा कि कैसे लोग हमें नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, हमें discourage करने की कोशिश करते हैं, so that in our life we cannot move forward, हम आगे life में ना बढ़ पाएँ. But we should not bother about the society and the people who always keep criticizing us, जो हमारी हमेशा आलोचना करते रहते हैं, जो हमेशा हम में कमियां निकालते रहते हैं. एंड दे कीप ऑन मेकिंग अस रियलाइज दैट वी आर गुड फॉर नथिंग, एंड हमसे कहते रहते हैं कि तुमसे कुछ नहीं होगा या फिर तुम कुछ नहीं कर सकते हो. सो चिल्ड्रन, सेइंग दिस आई वुड कंटिन्यू द नेक्स्ट स्टैंजा, एंड प्लीज़ ट्राई एंड अंडरस्टैंड ईच वर्ड ऑफ द स्टैंजा, बिकॉज दिस इज़ going to bring a great change in your life if you try to understand each word. अगर आप हर word समझने की कोशिश करेंगे, हर line को समझने की कोशिश करेंगे, then definitely this poem may bring a great change, बहुत बड़ा change ला सकती है आपके life में. So without wasting time, let's get started with the second stanza from the poem, It Couldn't Be Done. So this is the second stanza. First we'll recite twice, then we'll have explanation of new words which are given in this stanza, and then we'll talk about the explanation what the poet has said to us. So somebody scoffed, "Oh, you'll never do that. At least no one has ever done it." But he took off his coat and he took off his hat, and the first thing we knew, he'd begin it. With a lift of his chin and a bit of a grin, without any doubting or quiddit, he started to sing as he tackled the things that couldn't be done, and he did it. Yes. Let's do it again. Somebody scoffed, "Oh, you'll never do that. At least no one has ever done it." But he took off his coat and he took off his hat, and the first thing we knew, he'd means he had. He'd begun it. With a lift of his chin and a bit of a grin, without any doubting or quiddit, he started to sing as he tackled the things that couldn't be done, and he did it. Yes. So again, this somebody, it means the society, samaj and the people jo nahi chahte hain ki hum life mein kuch kare. So here we consider that two people are talking and they are one is positive, one is negative. Theek hai, to yahan par hum abhi aise hi chalte hain. That somebody, if this somebody is again a negative person full of negativity, and he doesn't want anyone to move ahead in the life, and तभी वो हमेशा negative words बोलता है और कहता है somebody scoffed, यानी वो negative person क्या करता है, scoffed. The meaning of scoffed is mocked, mock at somebody, किसी पर हंसना, right? And the next word comes in begun. Begun is the past participle, third form of begun. Begin, began, begin. Begin is the third form. Then next, doubting. Doubting means shak karna, kisi par anticipate, kisi par doubt karna, ya bharosa na karna. And grin again, silent smile or silent laugh. The meaning of tackle is to manage something, किसी चीज़ को मैनेज करना. Now we'll see the explanation. So the negative person said, or the negative person mocked at the
पॉजिटिव पर्सन, वो उसने क्या करता है, जो नेगेटिव होता नकारात्मक पर्सन होता है वो किस पर हंसता है, जो पॉजिटिव है, और क्या कहता है, यू विल नेवर डू दैट, यू वोंट बी एबल टू डू दैट, तुम कभी नहीं लाइफ में कर पाओगे, बिकॉज नो वन हैज़ डन इट. वो कहता है कि वेन नो बडी हैज़ डन इट इन दिस वर्ल्ड, देन हाउ इज़ इट पॉसिबल फॉर यू टू डू इट, तुम्हारे लिए ऐसा कैसे पॉसिबल हो पाएगा, जब दुनिया का कोई इंसान नहीं कर पाया तो तुम कैसे कर पाओगे. बट द पॉजिटिव पर्सन वॉट ही डिड, ही टुक ऑफ हिज कोट, इट मीन्स, एंड ही टुक ऑफ हिज हैट, इट मीन्स ही गॉट गियर्ड अप, उसने अपनी कमर कसी, एंड ही गॉट रेडी फॉर द चैलेंज, वो चैलेंज के लिए रेडी हुआ, ही वोर कोट एंड हैट. अब यहाँ पर वो कोट पहनना और हैट पहनने से मतलब ये नहीं कि बस कोट और हैट पहन के ही हम बहुत अच्छी चीज़ें कर सकते हैं, इट मीन्स द पोइट वॉन्ट्स टू शो दैट द पर्सन इज़ रेडी मेंटली फिजिकली टू फाइट विद द सिचुएशन. वो अपने आप को रेडी करता है, वो ड्रेस पहनता है, हैट पहनता है और क्या करता है, एंड द फर्स्ट थिंग वी न्यू ही हैड बिगन इट. अब कम से कम अगर सपोज हमें फॉर एग्जांपल इफ़ वी हैव टू फाइट इन द वॉर, हमें अगर युद्ध में लड़ाई करनी है, सो लाइक दैट विदाउट यू नो विद एम्प्टी हैंड वी कैन नॉट गो, हम वहाँ पर खाली हाथ तो लड़ने के लिए जाएंगे नहीं, वी शुड हैव सम मिसाइल्स और सम सॉर्ड्स काइंड ऑफ यू नो वेपन्स हमारे पास होने चाहिए आज की डेट में. तो हमें क्या करा जो पोएट, वो क्या कहता, अब वो रेडी हो रहा सिचुएशन के लिए, तो किसी का फाइट से लड़ने के लिए पहला कदम यही होता है कि वो अपने आप को रेडी करे, कम से कम वॉर में जाने के लिए वो तलवार उठाए, उसके हाथ ना कांपे, ठीक है. तो एटलीस्ट ही हैड बिगन, ही हैड स्टार्टेड शोइंग हिज करेज, बीइंग रेडी फॉर द सिचुएशन फॉर द चैलेंज. वो ड्रेस पहन करके हैट पहन करके वो बाहर जाने को रेडी है, नो मैटर व्हाट इज़ द सिचुएशन, जैसी भी सिचुएशन है वो उस सिचुएशन से लड़ने को रेडी है, राइट. सो यहाँ पर जो सबसे एंड द फर्स्ट थिंग जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज दिस दैट एटलीस्ट वी शुड स्टार्ट, हमें स्टार्ट करना चाहिए. अब सम ऑफ यू डिड नॉट वॉच एनी वीडियो, डिड नॉट give any written assignment or show any written assignment, still somehow your teachers motivated you, forced you to attend the test, and finally you scored not so well, at least you scored to pass, at least kam se kam aapne pass hone bhar ke to number pa liye na, no kehte again the same line comes here ki kuch na se kuch pana bahut acha hota hai, right. So at least the first thing we should do to fight is to start. Hame starting karni chahiye. With a lift of his chin and a bit of a grin. And when he got ready, when the poet, when the person who is full of positivity, who is motivated, उसने क्या करा, ही लिफ्टेड हिज चिन अप, वो उसने अपनी ठुड्डी को उठाया, इट मीन्स विद प्राइड ही स्टूड, वो खड़ा हुआ अपना सर ऊंचा करके, एंड विद अ स्माइल, विद अ साइलेंट लाफ, और उसके फेस पर एक स्माइल है, देर इज़ नो फियर ऑन हिज फेस, उसके फेस पर कोई भी डर नहीं था, देर वॉज नो फियर ऑन हिज फेस, विदाउट एनी डाउटिंग और क्विडिट. ओके सो द मीनिंग ऑफ क्विडिट इज़ कंप्लेनिंग अगेंस्ट स्मॉल थिंग, छोटी छोटी बातों पे शिकायत करना, राइट. सो ही डिड नॉट हैव एनी काइंड ऑफ कंप्लेन विद हिम, उसको कोई कंप्लेन नहीं, कोई शिकायत नहीं है, दैट ही डिडंट हैव दैट मच करेज, ही डिडंट हैव दैट मच सोर्सेस टू फाइट विद द सिचुएशन, बट येट ही इज़ रेडी, ही वॉज रेडी, वो फिर भी सिचुएशन से लड़ने को रेडी था, जबकि उसके पास बहुत सारी चीज़ें नहीं थी, वो उस सिचुएशन को कम्प्लीटली फाइट करने के काबिल नहीं था, इसके बाद भी वो खड़ा हुआ और फाइट करने के लिए रेडी था, उसको कोई शिकवा नहीं है, नॉट फ्रॉम टू गॉड, नॉट
फ्रॉम गॉड नॉट फ्रॉम एनी वन. उसको कोई कंप्लेन और शिकायत नहीं है. ही हिमसेल्फ गॉट रेडी एंड प्रिपेयर्ड हिमसेल्फ फॉर द चैलेंज. अपने आप को चैलेंज के लिए रेडी करता है. उसको किसी भी तरीके का डाउट नहीं है, किसी भी तरीके की शिकायत नहीं है अपने से या किसी और से. ही स्टार्टेड टू सिंग एज ही टैकल्ड द थिंग दैट कुडंट बी डन एंड ही डिड इट. सो वॉट ही डिड द नेक्स्ट स्टेप, वॉट ही डिड द नेक्स्ट थिंग वॉज ही स्टार्टेड सिंगिंग अगैन. उसने फिर से गुनगुनाना शुरू कर दिया. ही स्टार्टेड यू नो हमिंग म्यूजिक सो दैट ही कुड फॉरगेट ऑल द वरीज ऑल द टेंशंस ऑफ हिज लाइफ एंड कैन बी विल बी फोकस्ड ऑन द चैलेंज जो कि वो फेस करने जा रहा है. एंड सम हाउ ही मैनेज्ड द थिंग्स एंड दैट वॉजंट पॉसिबल, जो कि पॉसिबल नहीं थी. इसके बाद भी वो उसने चैलेंज को एक्सेप्ट करा एंड ही डिड इट. एंड फिर फाइनली वो जाके उस चीज़ को कर पाया जिसके लिए उसे कोई नेगेटिव पर्सन बोल रहा था, जिससे समाज उसे कह रहा था दैट यू वोंट बी एबल टू डू दैट बिकॉज नोबडी हैज़ डन सो. तुम नहीं कर पाओगे क्योंकि आज तक कोई नहीं कर पाया. सो चिल्ड्रन सी हाउ मच करेजियस दिस पर्सन इज दैट बींग नॉट सो मच केपेबल ही इज रेडी टू फाइट. वो अपनी फाइट करने के लिए रेडी है. सो सेम वेज वी शुड ऑल्सो बी रेडी टू फाइट विद आर सिचुएशन नो मैटर वॉट इट टेक्स. उसे क्या उसे हमें फाइट करने के लिए जो कुछ भी चाहिए हमें हमेशा रेडी रहना चाहिए. वी शुड नेवर से दैट आई विल गिव अप, आई के नॉट डू इट, आई विल नॉट बी एबल टू डू इट. सो ये सारे जो स्टेटमेंट्स होते हैं ये सब फुल ऑफ नेगेटिविटी होते हैं. ओके चिल्ड्रन, नाउ आई विल हैव सम क्वेश्चंस फॉर यू. व्हाट यू हैव अंडरस्टूड, व्हाट इज़ योर कॉम्प्रिहेंशन नाउ. सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाई डिड दिस पॉजिटिव पर्सन वेयर कोट एंड हैट. वो क्यों अपना कोट और हैट पहनता है. What did he not have before fighting with the situation? उसके पास क्या नहीं है उस चीज़, वो किस चीज़ का किस चीज़ की शिकायत नहीं करता है. What kind of complaint he did not have, कैसी उसके पास complaints नहीं हैं. And to fight with the situation, what did he do? सिचुएशन से फाइट करने के लिए वो क्या करता है, सबसे पहली चीज़ क्या करता है और ये उसने सबसे पहली चीज़ क्या की. सो दीज आर द थ्री क्वेश्चन विच यू नीड टू आंसर आफ्टर वॉचिंग द वीडियो. चिल्ड्रन थैंक यू सो मच, टेक केयर, बाय बाय.